नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक। स्वागत करता हूँ मैं आपका हमारे चैनल पे। इसका नाम है स्टडी फास्टर 24/7। तो दोस्तों, आज फाइनली इलाहाबाद हाई कोर्ट का रिजल्ट आ चुका है। ग्रुप सी यानी कि क्लर्कियल कैडर, ग्रुप डी का और ड्राइवर कैटेगरी सी का, और उसके अलावा स्टेनोग्राफर का, चारों रिजल्ट आज आ चुके हैं। लेकिन सबसे खास बात है, रिजल्ट तो आया ही है, साथ में एक तगड़ा झटका लेके आया है सभी कैंडिडेट्स के लिए। क्यों? क्योंकि जो इसकी मेंस होगी या टाइपिंग होगी उसकी डेट आ चुकी है। डेट कितनी है? बिल्कुल क्लोज डेट है। बिल्कुल ये मानिए कि आपको बिल्कुल भी टाइम नहीं मिला है प्रैक्टिस के लिए। अगर आपको ग्रुप डी का एग्ज़ाम देना है या ड्राइवर का एग्ज़ाम देना है तो उसके लिए तो ठीक है, लेकिन अगर आपको टाइपिंग देनी है, स्टेनोग्राफी की टाइपिंग देनी है, तो आपके लिए बहुत तगड़ा झटका मान सकते हैं। क्योंकि बिल्कुल भी समय नहीं मिला है आपको। इसी बारे में बात करने वाला हूँ इस वीडियो में, तो पूरा अंत तक बने रहें, पूरी जानकारी दूंगा आपको। तो सबसे पहले रिजल्ट की बात कर लेते हैं। तो रिजल्ट तो आ गया है, लेकिन अभी सर्वर ज़्यादा डाउन है तो रिजल्ट ओपन नहीं हो पा रहा है। पीडीएफ फाइल हम अपने टेलीग्राम चैनल पे प्रोवाइड कर दिए हैं। आप हमारे टेलीग्राम चैनल सर्च कीजिए स्टडी फास्टर 24/7। वहाँ पर आपको रिजल्ट की पीडीएफ मिल जाएगी। वहाँ से आप अपना रिजल्ट देख सकते हैं। अभी सर्वर डाउन है, यहाँ से आप नहीं देख पाएंगे। अगर देखेंगे तो समय लग जाएगा उसमें। उसके बाद अगर आप क्वालिफाई हुए हैं तो आपको हमारी तरफ से बहुत बहुत बधाई, शुभकामनाएं हमारी तरफ से नेक्स्ट स्टेज के लिए। और आप कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट में अपने मार्क्स और ये बताएं कि क्वालिफाई आप हुए कि नहीं। क्वालिफाई हुए हैं तो आप बताएं आपके मार्क्स कितने हैं ग्रुप सी या ग्रुप डी में, साथ में लिखें ग्रुप सी या ग्रुप डी, अपने मार्क्स बताएं और ये बताएं कि आप क्वालिफाई हुए कि नहीं। इससे एक आइडिया लगेगा कि कट ऑफ कितनी गई है, तो सारे कैंडिडेट्स को उसमें हेल्प मिलेगी आगे चल के। और आगे आपको डेट बता देते हैं, बहुत ज़रूरी डेट बताना, क्योंकि बहुत ही कम समय मिला है आपको। अब देखिए इसमें क्या लिखा है। ये आपको चार चार लिंक इसमें दे दी गई हैं रिजल्ट के लिए, जो कि अभी काम नहीं कर रही हैं क्योंकि इसका सर्वर डाउन है। अब इम्पॉर्टेंट है डेट आपको बताना, तो डेट आप देख लीजिए। द स्टेज 2 एग्जामिनेशन हिंदी इंग्लिश कंप्यूटर टाइप टेस्ट फॉर ग्रुप सी क्लर्कियल कैडर इज शेड्यूल्ड टू बी हेल्ड ऑन 8th to 11th मार्च 2019। अब देखिए यहाँ पे टाइपिंग की जो डेट है 8 से 11 मार्च 2019 है। 8 से 11 मार्च, आज 25 फरवरी है। इसके बाद 8 और 11 मार्च के बीच में आपका टाइपिंग होगी। कितना कम समय आपको मिला है, अंदाज़ा लगा सकते हैं। 28 का महीना ही है फरवरी का। उसके बाद अब देखिए कितना कम समय मिला है आपको। 8 से लेकर 11 मार्च तक आपकी टाइपिंग है ग्रुप सी क्लर्कियल कैडर के लिए। अब उसके बाद स्टेज 2 एग्जामिनेशन इंग्लिश हिंदी स्टेनोग्राफी एंड इंग्लिश हिंदी इंग्लिश कंप्यूटर टाइप टेस्ट फॉर स्टेनोग्राफर ग्रेड 3rd इज शेड्यूल्ड टू बी हेल्ड फ्रॉम 10th to 11th मार्च 2019। अब स्टेनोग्राफी की टाइपिंग 10 से 11 मार्च 2019, कितना कम समय है। अब आगे लिखा है स्टेज 2 एग्जामिनेशन ऑन OMR सीट्स फॉर ग्रुप डी कैडर पोस्ट इज शेड्यूल्ड टू बी हेल्ड ऑन 10th मार्च 2019। अब जो ग्रुप डी की OMR सीट पर जो रिटर्न एग्ज़ाम होगा उसकी 10 मार्च डेट तय की गई है। 10 मार्च को एक ही दिन में ग्रुप डी का एग्ज़ाम हो जाएगा स्टेज 2 का। द ई एडमिट कार्ड्स फॉर ऑल द एबव मेंशन्ड पोस्ट्स ऑफ द शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स विल बी लाइव फ्रॉम 28 फरवरी 2019 टिल द डेट ऑफ एग्जामिनेशन। तो आपके एडमिट कार्ड जो हैं वो 28 तारीख को जारी कर दिए जाएंगे। कौन कौन से एग्ज़ाम के लिए? तो स्टेनोग्राफी के लिए, ग्रुप सी के लिए और ग्रुप डी के लिए। ड्राइवर का इसमें मेंशन नहीं किया गया है अभी। तो कितना कम समय मिला है आप देख लीजिए। टाइपिंग जो है आपको जो टाइपिंग देने वाले हैं ग्रुप सी के लिए वो तो अच्छे से समझ ही लें। 8 से लेकर 11 मार्च 2019 तक टाइपिंग है। और उसके अलावा स्टेनोग्राफी की टाइपिंग की बात करें तो 10 से 11 मार्च स्टेनोग्राफी की टाइपिंग है। और ग्रुप डी के रिटर्न एग्ज़ाम की बात करें तो 10 मार्च 2019 को रिटर्न एग्ज़ाम है। तो इतना आपको ध्यान रखना है। आगे अब देखिए ग्रुप सी के लिए टाइपिंग के बारे में। इसका पहले ही 2-3 वीडियो, मैं 4 वीडियो बना चुका हूँ। आज फिर आपको बता देता हूँ कि ओनली इंस्क्रिप्ट कीबोर्ड लेआउट हिंदी टाइपिंग के लिए ग्रुप सी में या स्टेनोग्राफर में हिंदी टाइपिंग के लिए इंस्क्रिप्ट कीबोर्ड लेआउट हिंदी टाइपिंग के लिए जारी होगा, जिसका फॉन्ट जो है मंगल फॉन्ट होगा। इससे रिलेटेड आपकी हेल्प के लिए मैं पहले ही 4 वीडियो बना चुका हूं, और ज़रूरत पड़ी तो और बनाऊंगा। आप उनको देखिए, लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उस वीडियो को देखिए, आपको हेल्प मिलेगी टाइपिंग के लिए। और आप टाइपिंग शुरू कीजिए, दिन रात एक कर दीजिए टाइपिंग के लिए, क्योंकि इतना कम समय बचा है
उम्मीद अभी तो आप लापरवाही कर रहे होगे, पक्की बात है, क्योंकि अभी तक रिजल्ट नहीं आया था, लेकिन अब रिजल्ट आ गया है। अब रिजल्ट आया है तो समय भी बहुत कम मिला है। अब आप दिन रात एक करिए, केवल टाइपिंग कीजिए। इंस्क्रिप्ट कीबोर्ड लेआउट पर टाइपिंग करनी है हिंदी के लिए। जो भी हेल्प होगी हम आपको बताएंगे। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, समय समय पर वीडियोज आते रहेंगे। और जो वीडियोज पहले से अपलोड कर चुका हूँ टाइपिंग से रिलेटेड, उसको आप ज़रूर देखिए, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी उसके लिए। तो इंस्क्रिप्ट कीबोर्ड लेआउट जिन्होंने आज फिर बताया है, मंगल फॉन्ट पर होगी टाइपिंग हिंदी की, यही सब है। तो आपको अब सभी के लिए शुभकामनाएं, ऑल द बेस्ट। आप अगर क्वालिफाई हुए हैं, नहीं क्वालिफाई हुए हैं, तो अपने कमेंट जो है, कमेंट में आप अपने मार्क्स और पोस्ट जो है ग्रुप सी या ग्रुप डी जो भी है आप ज़रूर मेंशन करें। तो बहुत बहुत धन्यवाद। ये वीडियो अपने दोस्तों में भी शेयर करें, लाइक करें। बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।